Hello people, this is a periodic table in front of you. This modern periodic table was given by Henri Moselle in 1913. As you can see, every table is divided into columns and rows. These vertical columns in this periodic table are termed as groups, and the horizontal rows are termed as periods. Each group represents number of valence electrons in the outermost shell of the element, and each period, that is row number, represents number of shells in an atom of the element. So why we need to learn this periodic table? The reason is very simple. As we are studying chemistry, and chemistry is nothing but study of matter. To study matter, and we know how matter is formed. Matter is formed by combination of different elements, and the combining capacity of different elements is nothing but its valency. So we need to learn the valence electron, the number of valence electron in each element. So this is very important that we should know that which element falls in which group. So I have some tricks to remember this. So let's start with group first. This is group 1. So to remember group 1, you have to learn this one acronym, which is Helena ki. Helena ki, rab se faryad. To remember group 2, you need to remember beta mange kanya sundar, baap razi. So this way you will be able to remember the two groups. Then we are moving to the P block, that is group 13 directly, because you don't need to remember the transition metals, because by this periodic table you won't be able to remember their valency. So I am moving on directly to the 13th group, and then I will tell you how to remember them, but it is not very important, as I in periodic table, by looking at periodic table you won't be able to learn their valency. So better we do it on the later part of the video. So let us move on to the group 13. So all the elements which belong to group 13 have a valency of 3+. To remember this, you have to learn Bal, B-A-L, Bal, Gayak, Indian, Tel se. Someone is asking to some person who has used some Indian tale to obstruct his hair fall, or कोई गंजा हो रहा था, बाल गिरे थे उसके, तो उसने कोई इंडियन तेल यूज़ किया, तो उसको पूछ रहा है कि बाल गायब हो गए इंडियन तेल से, तो बोला नहीं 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 इंडियन तेल से नहीं हुआ है. तो ही, लेट्स मूव ऑन टू द ग्रुप 14. ग्रुप 14, टू रिमेंबर ग्रुप 14 यू हैव टू लर्न काशी गए संत प्रभु बाय फ्लाइट. तो काशी गए हैं संत प्रभु जो है वो फ्लाइट लेकर के, तो उससे आपको याद हो जाएगा ग्रुप 14. और जितने भी एलिमेंट्स ग्रुप 14 में आते हैं उनका वैलेंसी 4+ होता है. लेट्स मूव ऑन टू द ग्रुप 15. नाना पाटेकर ऐश्वर्या सब बिगड़े इन मॉस्को. तो ये सब मॉस्को में जाके बिगड़ के आए हैं, ठीक है, यहाँ पे नहीं बिगड़े हैं लोग. फिर ग्रुप 16 में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उनका वैलेंसी होता है 2-, यस. तो आप अगर वैलेंसी देखें तो फर्स्ट ग्रुप में 1+ होता है, सेकंड ग्रुप में 2+, 13 ग्रुप में 3+, 14 ग्रुप में 4+, 15 ग्रुप में 3-, और 16 ग्रुप का होता है 2-, 17 ग्रुप का 1-, और 18 ग्रुप का 0, बिकॉज दे आर नोबल गैसेज और नोबल एलिमेंट्स. तो 16 ग्रुप को कैसे याद रखना है? ओ सावधानी से टीपो विद लव. अच्छा, एक टीचर है, वो ऐसा कुछ अच्छे टीचर्स भी होते हैं ना, जो टीप नहीं देते हैं, मतलब कॉपी करने देते हैं. तो अपने स्टूडेंट्स को बोल रहा है कि भाई ओ सावधानी से टीपो विद लव, नहीं तो पकड़े जाओगे तो बाद में फंस जाओगे ना. ग्रुप 17 को याद रखना है तो आपको याद रखना पड़ेगा फिर कल बाहर आई आरती टेंशन में. तो आरती कैसे बाहर आई है? तो टेंशन में बाहर आई है, आपको इतना याद रखना है. और लास्ट 18 ग्रुप, वैसे तो ये कभी केमिकल रिएक्शन में आता नहीं है क्योंकि दे आर अनरिएक्टिव, हमको पता है ये नोबल गैसेज हैं, आउटर मोस्ट शेल जो है वो कम्प्लीट रहता है, तो ये एक्टिव नहीं रहते हैं, रिएक्टिव नहीं रहते हैं. तो याद रखने के लिए फिर भी एक ट्रिक है, इसके लिए एक्रोनिम है, आपको याद रखना पड़ेगा हेमा नेहा और करीना जीते रहें ओ जी. तो ये सब कैसे जीते रहें भाई, सुंदर सुंदर एक्ट्रेसेस हैं, तो जीते रहेंगे तो अच्छा रहेगा, हम मूवीज़ देखेंगे ना. चलिए नेक्स्ट जाते हैं ट्रांजिशन मेटल्स की तरफ. तो आपको ये कैसा है कि जैसे मैंने आपको बोला कि ग्रुप वाइज याद करके मतलब भी नहीं बनता है,
क्योंकि इनके हर एक के वैलेंसी अलग होते हैं, जिसका लिस्ट मैं आपको एंड ऑफ द वीडियो में देने वाला हूँ, आप पॉज करके नोट डाउन कर लेना। लेकिन बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर पूरा पीरियोडिक टेबल याद करना है तो कैसे करें, तो उसके लिए मैं ट्रिक डाल रहा हूँ, बट इट इज़ ऑफ नो यूज़, क्योंकि आपको पीरियोडिक टेबल से सिर्फ इसके एटॉमिक नंबर मिल जाएंगे, बट इसका जो वैलेंसी है वो आपको नहीं मिल पाएगा। क्योंकि जैसे आयरन की बात करें तो आयरन का दो वैलेंसी होता है, 2+ भी होता है, 3+ भी होता है, तो ये पीरियोडिक टेबल देख के आपको पता नहीं चलेगा, ये आपको रिमेंबर देम ओनली। तो लेट्स स्टार्ट विद इट। तो ये 21 से 30 याद करने के लिए है आपको एटॉमिक नंबर, एलिमेंट्स याद करने के लिए आपको याद रखना पड़ेगा कि शक्तिवान करे मन। अच्छा आपको पता है शक्तिमान एक सुपर हीरो था पहले, सबसे पहला इंडियन सुपर हीरो मेरे ख्याल से वही था, वैसे तो वो माइथोलॉजी में तो है लेकिन अगर हम टीवी स्क्रीन की बात करें तो सबसे पहले वही आया था। तो शक्तिवान करे मना, फिर कौन निकाले कुएं से जान। फिर 39 से 48 तक के याद रखने के लिए है यारी जरा निभा मौत तक, यारी जरा निभा मौत तक, रुकावट राह में पड़े तो आग में कूद जा। फिर आपको अगर 57 से तो नहीं कहूँगा मैं, 72 से अगर आपको 80 तक याद रखना है और तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे LA है, ये लेंथी नाइट जो सीरीज है ना वो यहाँ पे आता होगा, ये नीचे वाली पूरी लाइन यहाँ बीच में आती है, बट क्या पीरियडिक टेबल बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए इसको यहाँ पे एब्रिविएट करके इसको नीचे डाल दिया। तो जो लेंथी नाइट सीरीज को यहाँ से हम याद कर सकते हैं, तो ला यहाँ पे LA रहेगा, तो ला हफ्ता वरना रे, उससे इधर पिटाई और होगी, तो ला हफ्ता वरना रे उससे, अच्छा ये उससे नहीं बोलेंगे, बोलेंगे उससे बोलेंगे, OS है ना, तो उससे इधर पिटाई और होगी। तो लास्ट वाला अगर आपको याद करना है यहाँ पे AC रहेगा, ये ऑक्टिनम सीरीज है या ऑक्टिनाइड भी बोलते हैं इसको, एक्टिनाइड, तो इसका सीरीज में यहाँ पे AC रहेगा। तो अच्छा AC अच्छा रदरफोर्ड डूबेंगे संग, तो यहाँ पे ऐसी बात चल रही है, तो अच्छा रदरफोर्ड डूबेंगे संग, बोर हसमत, अच्छा नील बोर आपने सुना होगा, बोरियम उसी के नाम से दिया हुआ है इसको, तो अच्छा रदरफोर्ड डूबेंगे संग बोर हसमत, डॉक्टर रघु ने कहा। तो डॉक्टर रघु ने क्या बोला कि बोर हसमत, और रदरफोर्ड बोल रहा है कि हम लोग, कोई दूसरा बोल रहा है कि रदरफोर्ड डूबेंगे साथ में ऐसा, तो अच्छा रदरफोर्ड डूबेंगे साथ में बोर हसमत, डॉक्टर रघु ने कहा। तो इससे आपको ये एक्रोनिम्स है, और इसको प्रैक्टिस कैसे करना ये भी मैं आपको बाद में बताऊंगा, बट अभी सिर्फ आप एक्रोनिम्स को लर्न कर लीजिए, पहले ये लाइंस लर्न कर लेंगे तो आपके लिए इजी रहेगा, आप सिंबल्स याद हो जाएंगे, सिंबल याद हो गए तो बाद में एलिमेंट्स के नाम कैसे याद करना है मैं आपको प्रैक्टिस कैसे करनी बताऊंगा अभी थोड़ी देर में। तो लेंथी नाइट सीरीज वैसे याद करने की जरूरत नहीं है, ऑक्टिनाइड याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते सर पूरा पीरियोडिक टेबल चाहिए, तो बता रहा हूँ। तो ये लालू सिन्हा प्रसाद है, ये कौन है, लालू सिन्हा प्रसाद, वो जैसे जॉन सिन्हा है ना, तो ये लालू सिन्हा है अपना, कोई इसके पेरेंट्स रहेंगे इंडियन या तो एक कोई बाहर का रहेगा। तो लालू सिन्हा प्रसाद एंड पूनम शर्मा, ये दोनों जो हैं कहाँ गए हैं, ये गए हैं यूरोप घूमने, तो ये लोग यूरोप घूमने गए तो तब इनको डायरिया हो गया। फिर से लालू सिन्हा प्रसाद एंड पूनम शर्मा यूरोप घूमने गए तब डायरिया हो गया, ऐसे टाइम यहाँ लौट आए, तो ऐसे टाइम पे वो वापस यहाँ पे लौट आए, कहाँ लौट आए वो, कहाँ से गए थे, इंडिया से गए तो वापस इंडिया ही आए रहेंगे। तो लास्ट वाला ऑक्टिनाइट सीरीज याद करना है तो क्या करना है आपको, देखो अच्छा अच्छा था, यहाँ भी अच्छा है लेकिन ये भी यहाँ भी अच्छा, क्योंकि ये अच्छा अच्छा सेम ही होना चाहिए, तो अच्छा था पर उसे नहीं पता, अच्छा था पर उसे नहीं पता, आई एम कमिंग बैक टू कैलिफोर्निया, अच्छा वो आई एम वाला ये एम है आपको वो समझना, कि आई एम यहाँ पे आई नहीं बोले, वो बहुत सारे लोग शॉर्ट में लिखते ना आई एम कमिंग बैक, तो आई एम कमिंग बैक टू कैलिफोर्निया, क्यों आ रहा भी कैलिफोर्निया बात, क्योंकि बिकॉज आइंस्टाइन फॉट मेंडेलीव हु इज अ नोबल लॉरेट, आपको एक बार फिर से ये रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लंबे हैं ये, अच्छा था पर उसे नहीं पता आई एम कमिंग बैक टू कैलिफोर्निया बिकॉज आइंस्टाइन इज फाइटिंग विथ मेंडेलीव हु इज अ नोबल लॉमैन, अच्छा लॉमैन वो जो अच्छे आदमी होते हैं उसको बोलते हैं, ठीक है। तो लास्ट वाला थोड़ा सा इंग्लिश है तो थोड़ा ध्यान रखना। अब देखो उसको प्रैक्टिस कैसे करना है, आपको ये जो ट्रिक्स बताया मैंने, एक्रोनिम्स बताए, इससे आपको इनके सिंबल्स याद हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, नोटबुक में सबसे पहले सिंबल्स लिखना है ये ट्रिक्स को याद करते हुए, और हर एक सिंबल के नीचे एक एक लाइन छोड़नी है,
और उस लाइन के वहाँ पर फुल फॉर्म आपको लिखते जाना है बिना देखे, और जो जो एलिमेंट्स का आपको फुल फॉर्म नहीं पता चलती है, नाम नहीं पता चलता है, उसको एक बार पीरियोडिक टेबल में देख लीजिए। ऐसा 2-3 बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको पूरा का पूरा पीरियोडिक टेबल जो है वो लर्न हो जाएगा। चलिए, मैंने आपको बोला था अब इनको ना ब्लॉक्स में डिवाइड किया है, तो ये जो फर्स्ट टू ग्रुप्स है इसको एस ब्लॉक बोलते हैं, ये जो ट्रांजिशन मेटल्स हैं ये जो बीच में येलो कलर के इनको हम लोग बोलते हैं डी ब्लॉक, फिर ये जो 13 से 18 तक का ग्रुप है इसको पी ब्लॉक बोलते हैं, और लैंथिनाइड और ऑक्टिनाइड सीरीज को एफ ब्लॉक बोलते हैं। तो आई होप कि आपको पीरियोडिक टेबल तो लर्न हो गई रहेगी, लेकिन फिर भी मैंने बोला कि डी ब्लॉक के एलिमेंट लर्न करके कुछ फ़ायदा नहीं है, आपको उसके लिए उनके वैलेंसी से पता नहीं चलेंगे। तो आपको जो कॉमन आने वाले हैं वो मैं एफ लिस्ट दे रहा हूँ, आप यहाँ से इसको लर्न कर लो। ये कुछ 10 एलिमेंट दिए मैंने आपको, 12 तक तो इतने ही आएंगे, और ये पॉली एटॉमिक आयंस का लिस्ट है। अच्छा, इसको भी लर्न करना है, इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, इसको 4-5 बार लिख लो। और ये क्यों लर्न करना है ये आपको मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला कैसे बनाना है और आपको जो है वो केमिकल रिएक्शंस कैसे लिखने हैं। बाय बाय।